ये मोहल्ला एक हंगामा है, यहाँ मन मर्जियों का ठिकाना है। कोई पागल कोई दीवाना है, यहाँ हर दिन नया एक फसाना है। मुँह पे अपने तो पीछे किसी और के, इनकी महफिल में उल्लू से आना है। ये तेरे मेरे नखरे करते रोजाना झगड़े के जीना ऐसे यारा मुहाल हो गया। हाली ताली जुल्फों के पीछे सारे पड़ गए, जरा देखो कैसा कमाल हो गया। वो थोड़ा फीका थोड़ा गुलाबी, यही मंजर है देखो जहाँ भी। इसे मेला कहे या तमाशा कहे, इनकी नीयत का चुल्लू पैमाना है। ये तेरे मेरे नखरे करते रोजाना झगड़े के जीना ऐसे यारा मुहाल हो गया। हाली ताली जुल्फों के पीछे सारे पड़ गए, जरा देखो कैसा कमाल हो गया। यहाँ दिन में है दिया जलाते, यहाँ धोखे बड़े आते जाते, और चेहरों पे कई चेहरे हैं यहाँ, और काले बादल बड़े गहरे हैं यहाँ। इसे मेला कहे या तमाशा कहे, इनकी नीयत का चुल्लू पैमाना है। ये तेरे मेरे नखरे करते रोजाना झगड़े के जीना ऐसे यारा मुहाल हो गया। हाली ताली जुल्फों के पीछे सारे पड़ गए, जरा देखो कैसा कमाल हो गया। देखिए नया ड्रामा सीरियल मोहल्ला 1 सितंबर से वीर और मंगल रात 8 बजे सिर्फ एक्सप्रेस पर।